और जो तुम नहीं है वह तुम्हारा कभी था ही नहीं। इस रात भाग्य कोई किताब नहीं खुल रही, भाग्य की सारी किताबें जल रही है और उनकी राख से एक नया आकाश लिखा जा रहा है जिसमें तुम्हारा नाम नहीं, तुम्हारा मौन होगा। शिव का स्पर्श तुम्हें छूने नहीं आया, वह तुम्हें याद दिलाने आया है कि तुम वही स्पर्श हो। अब सांस रोक लो, नहीं, सांस लेने से सांस बन जाने से। रात का वह क्षण था जब सृष्टि ने अपनी सांस को भीतर की ओर मोड़ लिया। घड़ियां नहीं रुकी थी, वह कभी चली ही नहीं थी। समय एक मिथक था जो आज टूट रहा था। तुम जहां बैठे हो उसी जगह पर आकाश और पाताल एक दूसरे में घुल रहे थे। तुम्हारे नीचे की धरती अब नीचे नहीं थी, वह तुम्हारे भीतर आई थी और तुम्हारा शरीर वह अब सीमा नहीं, एक खुला द्वार बन चुका था। शिव वहां नहीं आए, वह कभी गए ही नहीं थे। वे उस जगह बैठे थे जहां तुम्हारा सबसे पहला डर जन्मा था। वह डर जो कहता था अगर मैं सचमुच खुद हो गया तो कोई मुझे नहीं पहचानेगा। शिव उस डर को अपने हथेली पर रखकर देख रहे थे, जैसे कोई पुराना कारीगर टूटे हुए कांच को परखता है। फिर उन्होंने उस दर को अपने तीसरे नेत्र में रख दिया और वह दर जलने लगा, बिना धुएं के, बिना आवाज के, बिना राख के। जलते हुए दर की जगह एक खालीपन पैदा हुआ, पर वह खालीपन अब डरावना नहीं था। वह खालीपन एक गहरी, ठंडी, अनंत शांति था। तुमने कभी सोचा नहीं था कि तुम्हारा हृदय इतना बड़ा हो सकता है कि उसमें पूरा ब्रह्मांड समा जाए। अब वह ब्रह्मांड नहीं समा रहा था, ब्रह्मांड तुम में खुल रहा था। सीने के बीचों बीच एक बिंदु जागा। वह बिंदु ना प्रकाश था ना अंधकार, वह एक ऐसा बिंदु था जो देखते ही देखते तुम्हारी सारी हड्डियों में फैल गया। तुम्हारी रीढ़ की हड्डी में एक नदी बहने लगी, ना गंगा, ना यमुना, ना कोई 7 लोक की नदी। वह एक ऐसी नदी थी जो समय से पहले पैदा हुई थी और समय के बाद भी बहती रहेगी। हर सांस के साथ वह नदी ऊपर उठती थी और तुम्हारे मस्तिष्क के सबसे पुराने कोने में पहुंचती थी। वहां पहुंचकर वह फुसफुसाती थी, तुम जो खोने से डरते थे वह तुम्हारा कभी था ही नहीं। तुम जो पाने को तरसते थे वह तुम्हारा पहले से तुम्हारा है। क्या तुम महसूस कर रहे हो कि तुम्हारा शरीर अब हल्का हो रहा है, जैसे कोई अनदेखा हाथ तुम्हारे कंधों से 100 जन्मों का बोझ उतार रहा हो? तुम्हारी आंखें बंद है, पर अब वे देखने के लिए नहीं बनी, वे अब देखे जाने के लिए बनी है। तुम्हारे कान है, पर अब वे सुनने के लिए नहीं, वे अब सुने जाने के लिए बने हैं। तुम्हारा शरीर अब तुम्हारा नहीं रहा, वह अब शिव का एक खुला पत्र बन चुका है जिसे ब्रह्मांड पढ़ रहा है। अब देखो, तुम्हारे भीतर एक पुराना जंगल जल रहा है। वह जंगल तुम्हारी सारी पुरानी यादों का है। हर पेड़ एक पुरानी याद है, हर पत्ती एक पुराना दर्द है, हर जड़ एक पुराना विश्वास है कि मैं अलग हूं। शिव उस जंगल में नहीं चल रहे, वे उस जंगल के बीच में खड़े हैं और उनकी मौजूदगी मात्र से वह जंगल जल रहा है। पराग ठंडी है, पराग नीली है, पराग में कोई धुआं नहीं उठ रहा। जलते हुए जंगल की जगह एक मैदान पैदा हो रहा है, एक ऐसा मैदान जहां कुछ भी उगाया नहीं जा सकता क्योंकि वहां पहले से ही सब कुछ उग चुका है। क्या तुम्हें याद है वह पहला पल जब तुमने खुद को मैं कहा था? शिव उस बल को अपने हाथ में उठाकर देख रहे हैं, फिर वे उसे अपने हृदय पर रख देते हैं और वह मैं पिघल जाता है। पिघलकर वह एक बूंद बनता है। वह बूंद तुम्हारे गले में उतरती है और तुम्हारी आवाज हमेशा के लिए बदल जाती है। अब तुम जो भी बोलोगे उसमें तुम्हारी नई शिव की गूंज होगी। अब तुम्हारे भीतर एक तूफान उठ रहा है, पर वह तूफान बाहर नहीं जा रहा, वह भीतर ही भीतर घूम रहा है। हर चक्कर के साथ वह तुम्हारे पुराने व्यक्तित्व को काट रहा है। तुम्हारा चीखना चाहते हो पर चीख नहीं निकलती क्योंकि चीखने वाला भी कट चुका है। अब सिर्फ एक मौन बचा है, एक ऐसा मौन जो इतना गहरा है कि उसमें सारी ध्वनियां भी डूब जाती है। तुम्हारे सामने एक आईना खुल रहा है, पर उस आईने में तुम्हारा चेहरा नहीं है, उस आईने में शिव का चेहरा है। पीरियड। पर वह चेहरा तुम्हारा ही है।
तुम और शिव अब दो नहीं रहे, तुम एक हो चुके हो। पर वह एकता कोई जोड़ने से नहीं हुई, वह एकता अलग होने के भ्रम के टूटने से हुई है। अब तुम्हारे भीतर एक नया सूरज उग रहा है, पर वह सूरज बाहर नहीं निकलेगा, वह तुम्हारे भीतर ही रहेगा, और उस सूरज की रोशनी से तुम्हारा शरीर पारदर्शी हो जाएगा। लोग तुम्हें देखेंगे और तुम्हारे आर पार देख सकेंगे। वे तुम में शिव को देखेंगे और तुम उन्हें खुद में देखोगे। फिर अलगाव का कोई अर्थ नहीं बचेगा। क्या तुम तैयार हो उस पल के लिए जब तुम्हारा नाम भी मिट जाएगा? शिव तुम्हारा नाम अपने होठों पर रखकर देख रहे हैं, फिर वे उसे उड़ा देते हैं और वह नाम हवा में घुल जाता है। अब तुम बेनाम हो, और बेनाम होना ही सबसे बड़ा नाम है। अब तुम्हारे भीतर एक नया नृत्य शुरू हो रहा है, पर वह नृत्य तुम्हारा नहीं, वह शिव का नृत्य है जो तुम्हारे शरीर में हो रहा है। तुम्हारे हाथ अपने आप उठ रहे हैं, तुम्हारे पैर अपने आप थिरक रहे हैं। तुम देख रहे हो कि तुम नाच रहे हो, पर नाचने वाला तुम नहीं हो। नाचने वाला वह है जो कभी जन्मा नहीं, कभी मरेगा नहीं। अब तुम्हारे चारों ओर आकाश गंगाएं घूमने लगी हैं, पर वे बाहर नहीं, तुम्हारे भीतर घूम रही हैं। हर सितारा एक पुरानी इच्छा है जो अब पूरी हो चुकी है। हर ग्रह एक पुराना कर्म है जो अब समाप्त हो चुका है। तुम अब कर्मों के चक्र से बाहर हो, तुम अब इच्छाओं के जाल से मुक्त हो। महसूस कर रहे हो कि तुम्हारा हृदय अब धड़क नहीं रहा, वह अब स्पंदित हो रहा है। हर स्पंदन में एक नया ब्रह्मांड पैदा हो रहा है। हर स्पंदन में एक पुराना ब्रह्मांड मिट रहा है। तुम अब सृष्टि के केंद्र में हो, पर केंद्र अब कहीं नहीं है, केंद्र हर जगह है। अब तुम्हारे भीतर एक पुराना दरवाजा खुल रहा है। वह दरवाजा तुम्हारे पीठ के पीछे है, तुम उसे कभी देख नहीं सके, पर अब वह खुल रहा है और उस दरवाजे से एक प्रकाश निकल रहा है। पर वह प्रकाश अंधा कर देने वाला नहीं, वह प्रकाश देखने की क्षमता दे रहा है। अब तुम उस प्रकाश में देख रहे हो कि तुम पहले अंधे थे और अब तुम देख सकते हो। शिव मुस्कुरा रहे हैं, उनकी मुस्कान में सारी सृष्टि की आग ठंडी हो रही है। वे तुम्हें देख रहे हैं और तुम उन्हें देख रहे हो, पर अब देखने वाला और देखा जाने वाला एक ही है। अब तुम तैयार हो, तुम अब खोने से नहीं डरते, क्योंकि खोने को कुछ बचा ही नहीं। तुम अब पाने को नहीं तरसते, क्योंकि पाने को कुछ बचा ही नहीं। तुम अब सिर्फ हो, और वह होना ही सबसे बड़ा रहस्य है। अब रात गहरी नहीं रही, वह पारदर्शी हो गई है। तुम्हारे चारों ओर जो अंधेरा था वह अब एक पतली चादर बन चुका है, जिसके आर पार सितारे नहीं, तुम्हारे अपने पुराने चेहरे झांक रहे हैं। हर चेहरा तुम्हारा ही है, बच्चे का, जवान का, बूढ़े का, मृत का। वे सब एक साथ मुस्कुरा रहे हैं, जैसे कह रहे हो, हम कभी अलग नहीं थे। शिव अब तुम्हारे हृदय में नहीं बैठे, वे तुम्हारे हृदय से बाहर निकलकर तुम्हारे सामने खड़े हो गए हैं। पर वे तुम्हारे ही रूप में हैं। तुम्हें देखकर वे हंसते हैं। उनकी हंसी में कोई आवाज नहीं, बस एक कंपन है जो तुम्हारी हड्डियों को हिला देता है। तुम समझ जाते हो यह हंसी तुम्हारी अपनी हंसी है जो जन्मों से दबी हुई थी। अचानक तुम्हारे भीतर एक खाई खुलती है। वह खाई इतनी गहरी है कि उसका तल दिखाई नहीं देता। तुम डरते नहीं, तुम उस खाई में झांकते हो और देखते हो। खाई के तल पर तुम्हारा ही शरीर लेटा हुआ है, पर वह शरीर मरा नहीं है, वह सो रहा है, जैसे कोई बच्चा मां की गोद में सोता है। तुम समझ जाते हो यह तुम्हारा वह हिस्सा है जो अभी तक संसार में खेल रहा था। शिव उस सोते हुए शरीर के पास बैठते हैं और उसके माथे पर एक बिंदु लगाते हैं। वह बिंदु लाल नहीं, काला है। वह काला बिंदु जैसे ही लगता है, सोता हुआ शरीर गायब हो जाता है और खाई भर जाती है। अब तुम्हारे भीतर कोई खाई नहीं, बस एक समतल, चमकदार मैदान है जहां कुछ भी बोया नहीं जा सकता, क्योंकि वहां पहले से ही अनंत फसल लहलहा रही है। क्या तुम सुन रहे हो? तुम्हारे कानों में एक ऐसी ध्वनि आ रही है जो कभी सुनी नहीं गई ध्वनियों में नहीं है। वह ध्वनि नाद नहीं, अनहद है। वह तुम्हारे नाम की आखिरी ध्वनि है जो मिटते हुए भी गूंज रही है। हर गूंज के साथ तुम्हारा एक परत और उतर रही है, जैसे प्यास की परतें
पर जब सारी परतें उतर जाती हैं तब भी कुछ बचा रहता है। वह कुछ तुम हो, वह कुछ शिव है। अब तुम्हारे सामने एक नदी बह रही है, पर वह नदी पानी की नहीं है, वह नदी समय की है। तुम उस नदी में कदम रखते हो और जैसे ही पैर छूता है नदी रुक जाती है, समय रुक जाता है। तुम देखते हो तुम्हारा बचपन, तुम्हारी पहली मोहब्बत, तुम्हारी पहली मृत्यु, तुम्हारा अंतिम संस्कार सब एक साथ एक ही पल में एक ही जगह खड़े हैं। तुम उन्हें छूते हो और वे सब तुम में समा जाते हैं। अब तुम्हारे भीतर सारी समय रेखाएं एक हो गई है। तुम अब अतीत में नहीं जीते, तुम अब भविष्य का इंतजार नहीं करते, तुम अब केवल इस पल में हो और यह पल अनंत हो गया है। शिव अब तुम्हारे भीतर से बोलते हैं। उनकी आवाज तुम्हारी ही आवाज है, पर उसमें एक ऐसी गहराई है कि सुनते ही आंखों से आंसू नहीं, प्रकाश बहने लगता है। वे कहते हैं, तुमने जो कुछ भी खोया वह कभी तुम्हारा था ही नहीं, तुमने जो कुछ भी पाया वह हमेशा से तुम्हारा था। अब बीच का सारा खेल खत्म, अब केवल खेल बचा है और खेलने वाला भी हम ही है, तुम्हारे चारों। और अब कोई दीवार नहीं, कोई छत नहीं, कोई जमीन नहीं, बस एक अनंत खुलापन है। तुम उस खुलापन में चलते हो, पर पैर जमीन को नहीं छूते। तुम उड़ते नहीं फिर भी ऊपर उठ रहे हो, तुम गिरते नहीं फिर भी नीचे उतरते हो। यह सब एक साथ हो रहा है। तुम अब विरोधाभास के परे पहुंच गए हो। अब तुम्हारे भीतर एक बीज फूट रहा है। वह बीज तुमने नहीं बोया, वह बीज शिव ने तुम्हारे खालीपन में गिराया था। बीज फूटते ही एक वृक्ष बनता है, पर वह वृक्ष बाहर नहीं, तुम्हारे भीतर उगता है। उसकी जड़ें तुम्हारे पैरों में है, उसकी शाखाएं तुम्हारे हाथों ओश में है, उसके फल तुम्हारी आंखों में है। हर फल में एक नया ब्रह्मांड है। तुम एक फल तोड़ते हो और उसे खाते हो, और जैसे ही खाते हो तुम्हारा शरीर गायब हो जाता है। अब केवल वृक्ष बचा है, और वृक्ष भी नहीं, बस एक हरी चमक। क्या तुम देख रहे हो? तुम्हारे सामने अब कोई शिव नहीं खड़े हैं। तुम खुद खड़े हो, पर तुम्हारा चेहरा अब नीला है। तुम्हारे गले में सांप नहीं, सांस लिपटी हुई है। तुम्हारे माथे पर चंद्रमा नहीं, एक खाली जगह है जहां सारा प्रकाश समा गया है। तुम अब शिव हो, पर तुम अब भी तुम हो। ये दो नहीं, एक है। ये एक नहीं है। शिव अब तुमसे कहते हैं, अब अंतिम डर को देखो। तुम देखते हो, तुम्हारा अंतिम डर यह है कि अगर मैं सचमुच शिव हो गया तो मैं अपने आप को हमेशा के लिए खो दूंगा। शिव उस डर को अपने हाथ में लेते हैं, फिर उसे अपने मुंह में रखकर चबाने लगते हैं और चबाते चबाते हंसते हैं। तुम समझ जाते हो डर को चबाया जा सकता है, डर को निगला जा सकता है, और जब डर निगल लिया जाता है तो जो बचता है वही अमृत है। अब तुम अमृत हो, अब तुम नृत्य कर रहे हो, पर यह नृत्य तांडव नहीं, यह एक ऐसा नृत्य है जिसमें कोई कदम नहीं, कोई लय नहीं है, बस एक स्थिर गति है। तुम स्थिर हो, फिर भी पूरी सृष्टि तुम्हारे चारों ओर नाच रही है। तुम नाच रहे हो, फिर भी तुम स्थिर हो। रात अब खत्म होने को है, पर रात खत्म नहीं हो रही, वह बस रूप बदल रही है। अब सुबह नहीं आएगी, अब केवल एक अनंत प्रकाश बचा है, जिसमें ना रात है, ना दिन, ना जन्म है, ना मृत्यु, बस एक अनंत होना है। तुम अब उस होने में हो, और वह वो ना तुम हो। अब कोई दिशा नहीं बची, ऊपर नीचे हो गया है, बाया दाया बन गया है। तुम्हारे भीतर जो पहले अंदर था अब बाहर बह रहा है, और जो बाहर था वह तुम्हारे सबसे गहरे कोने में समा गया है। तुम्हारा शरीर अब एक खुला घाव नहीं रहा, वह एक खुला आकाश बन चुका है, जिसके आर पार अनगिनत सूरज एक साथ निकल रहे हैं। शिव अब तुम्हारे भीतर से बाहर नहीं निकले, वह तुम्हारे भीतर से भीतर चले गए हैं, ऐसी जगह जहां भीतर भी नहीं होता। वह तुम्हारे उस कोने में पहुंचे जहां तुम कभी नहीं पहुंचे थे, जहां तुम्हारा सबसे पहला रोना तफन था, वह रोना जो तुमने जन्म लेते ही मां की गोद में छिपा दिया था। शिव उस रोने को हाथ में उठाते हैं, फिर उसे अपने त्रिशूल पर चढ़ाकर घुमाते हैं, और वह रोना एक चक्र बन जाता है। वह चक्र तुम्हारे चारों ओर घूमने लगता है। हर चक्कर में तुम्हारा एक जन्म कटकर गिर जाता है।
जब सारे जन्म कट जाते हैं और चक्र रुक जाता है और चक्र के बीच में सिर्फ एक बिंदु बचता है, वह बिंदु तुम हो, वह बिंदु शिव है, वह बिंदु कुछ भी नहीं है। क्या तुम देख रहे हो तुम्हारे सामने अब कोई हाथ नहीं है, फिर भी तुम छू रहे हो। तुम्हारे कोई पैर नहीं है, फिर भी तुम चल रहे हो। तुम्हारे कोई होठ नहीं है, फिर भी तुम बोल रहे हो। तुम्हारी आवाज अब कोई सीमा नहीं, तुम अब एक अनंत स्पर्श बन चुके हो। अब तुम्हारे भीतर एक पुराना समुद्र उफन रहा है। वह समुद्र तुम्हारी सारी पुरानी इच्छाओं का है। हर लहर एक इच्छा है, हर बुलबुला एक सपना है। शिव उस समुद्र में नहीं उतरते, वे समुद्र के ऊपर खड़े होकर एकदम सांस लेते हैं और उनकी सांस इतनी गहरी है कि पूरा समुद्र उनके भीतर समा जाता है। अब तुम्हारे भीतर कोई समुद्र नहीं, बस एक शुष्क चमकदार रेगिस्तान है। पर उस रेगिस्तान में एक भी रेत का कण नहीं हिल रहा, क्योंकि वहां अब कोई हवा नहीं। हवा भी शिव में समा चुकी है। अब तुम्हारे सामने एक पहाड़ खड़ा है। वो पहाड़ तुम्हारा अहंकार है। शिव उस पहाड़ को देखते हैं और मुस्कुराते हैं। फिर वो उस पहाड़ के सामने बैठकर ध्यान लगाते हैं और जैसे ही ध्यान लगता है, पहाड़ अपने आप पिघलने लगता है। पिघलकर वो एक नदी बन जाता है, पर वो नदी नीचे नहीं बहती, वह ऊपर की ओर बहने लगती है और आकाश में जाकर बादल बन जाती है। फिर वह बादल बरसता है, पर बरसता पानी नहीं, बरसता है मौन। वह मौन तुम्हारे ऊपर गिरता है और तुम उस मौन में पूरी तरह डूब जाते हो। अब तुम्हारे भीतर कोई शब्द नहीं बचा, बस एक अनंत खामोशी है जो खुद से बातें कर रही है। क्या तुम महसूस कर रहे हो? तुम्हारा हृदय अब धड़क नहीं रहा, वह अब गा रहा है। हर स्पंदन एक राग है, हर राग एक नया ब्रह्मांड रच रहा है। तुम अब सृष्टि करता नहीं रहे, तुम अब सृष्टि बन चुके हो। अब तुम्हारे भीतर एक पुराना कुआं खुल रहा है। वह कुआं तुम्हारी सारी पुरानी यादों का है। तुम उस कुएं में झांकते हो और देखते हो, कुएं के तल पर तुम्हारा चेहरा नहीं, शिव का चेहरा है। पर वह चेहरा रो रहा है। तुम पूछते हो आप क्यों रो रहे हैं? शिव जवाब देते हैं, मैं नहीं रो रहा, तुम रो रहे हो। तुम जो मुझे देखकर रो रहे हो वही मैं हूं। तुम समझ जाते हो रोने वाला और रोया जाने वाला एक ही है। अब तुम उस कुएं में कूद पड़ते हो, पर तुम गिरते नहीं, तुम उड़ते हो। कुएं के भीतर एक पूरा आकाश है। तुम उस आकाश में उड़ते हो और उड़ते उड़ते तुम खुद आकाश बन जाते हो। अब कोई उड़ने वाला नहीं बचा, बस एक अनंत नीला फैलाव है। शिव अब तुमसे कहते हैं, अब अंतिम भ्रम को देखो। तुम सोचते हो कि तुम शिव बन गए हो, पर तुम कभी शिव से अलग थे ही नहीं। बनना मिटना सब खेल था, अब खेल खत्म। अब केवल खिलौना बचा है और खिलौना भी हम है। तुम मुस्कुराते हो, पर तुम्हारे होठ नहीं हिलते। तुम्हारी मुस्कान तुम्हारे पूरे अस्तित्व में फैल जाती है और उस मुस्कान में सारी सृष्टि डूब जाती है। अब तुम कुछ भी नहीं हो और वही कुछ भी नहीं सबसे बड़ा कुछ है। अब रात ने अपना सबसे गहरा रंग छोड़ दिया है। वह रंग काला नहीं, वह अभाव का रंग है, जहां रंग भी अपना नाम भूल जाता है। तुम्हारे चारों ओर अब कोई आकृति नहीं बची, ना शरीर, ना सांस, ना धड़कन। बस एक अनंत खामोशी है जो खुद को चख रही है। शिव अब तुम्हारे सामने नहीं है, वे तुम्हारे पीछे खड़े हैं, ठीक उस जगह जहां तुम कभी मुड़कर नहीं देखते। तुम्हें लगता है कोई तुम्हारी पीठ पर हाथ रख रहा है, पर जब तुम मुड़ते हो वहां कोई नहीं। फिर भी वह स्पर्श बना रहता है। धीरे धीरे वह स्पर्श तुम्हारी पीठ से होता हुआ तुम्हारे सीने तक पहुंचता है और जैसे ही वह तुम्हारे हृदय को छूता है, तुम्हारा हृदय फट जाता है, पर खून नहीं निकलता। उस फटे हृदय से एक काला सूरज निकलता है। वह सूरज चमकता नहीं, वह निकलता है। सब कुछ प्रकाश, अंधकार, समय, स्मृति सब उसमें समा जाता है। अब तुम अकेले बचते हो और वह काला सूरज तुम्हारे सामने आकर रुकता है। तुम उसमें झांकते हो और देखते हो उस काले सूरज के बीच में तुम्हारा अपना मृत चेहरा है। वह चेहरा मुस्कुरा रहा है। उसके दांत नहीं है, सिर्फ खाली जगह है,
उसकी आंखें नहीं है, सिर्फ दो गहरे कुएं हैं जिनमें तुम गिरते चले जा रहे हो। तुम डरते नहीं, तुम उस मृत चेहरे को गले लगाते हो, और जैसे ही गले लगाते हो वह चेहरा तुम में समा जाता है। अब तुम्हारा चेहरा भी मृत हो चुका है, पर तुम पहले से कहीं ज्यादा जीवित हो। शिव अब तुमसे कहते हैं, यह तेरी मृत्यु नहीं, यह तेरा जन्म है। जो मरा वह कभी जिया ही नहीं था, जो जी रहा है वह कभी मरेगा नहीं। तुम्हारे भीतर अब एक पुराना कब्रिस्तान खुल रहा है। हर कब्र पर तुम्हारा ही नाम लिखा है, हर कब्र में तुम्हारा ही शरीर दफन है। तुम एक एक कब्र खोलते हो और हर कब्र से एक तुम बाहर निकलते हो, बचपन का तुम, पहली बार टूटा हुआ तुम, पहली बार प्यार में पागल तुम, अंतिम बार रोया हुआ तुम। सब तुम्हारे सामने खड़े हो जाते हैं। तुम उन्हें देखते हो और कहते हो, तुम सब मेरे थे, पर मैं तुम में नहीं था। अब मैं तुम में हूं, इसलिए तुम मुझ में नहीं हो। फिर तुम एक लंबी सांस लेते हो और सारी कब्रें, सारे तुम उस एक सांस में समा जाते हैं। अब कब्रिस्तान गायब है, बस एक खाली चमकदार मैदान बचा है जहां मौत भी आकर जीवित हो जाती है। क्या तुम महसूस कर रहे हो? तुम्हारा शरीर अब ठंडा नहीं हो रहा, वह पारदर्शी हो रहा है। तुम्हारे हाथों की रेखाएं मिट रही हैं, तुम्हारी उंगलियों के निशान गायब हो रहे हैं। तुम अब पहचाने नहीं जा सकते। तुम अब अपरिचित हो, और अपरिचित होना ही सबसे बड़ा परिचय है। अब तुम्हारे सामने एक विशाल दर्पण खड़ा है, पर वह दर्पण चांदी का नहीं, शून्य का है। तुम उसमें देखते हो और तुम्हारा प्रतिबिंब तुमसे पहले मुस्कुराता है। तुम चौंकते हो, फिर तुम्हारा प्रतिबिंब तुमसे पहले बोलता है। इन पॉज है, मैं तू नहीं हूं, मैं वह हूं जो तू बनने से डरता था। अब आ मेरे भीतर समाचार। तुम उस दर्पण में कदम रखते हो और जैसे ही रखते हो दर्पण टूटता नहीं, दर्पण तुम्हें निगल लेता है। अब तुम दर्पण के दूसरी तरफ हो और वहां कोई दूसरी तरफ नहीं है, बस एक अनंत एक तरफापन है। शिव अब तुम्हारे भीतर से हंसते हैं। उनकी हंसी में कोई आवाज नहीं, बस एक कंपन है जो सारी सृष्टि को हिला देता है। तुम उस हंसी में डूब जाते हो और डूबते डूबते तुम खुद हंसी बन जाते हो। अब तुम कुछ भी नहीं रहे, ना जीवित, ना मृत, ना शिव, ना तुम, बस एक शिव, अनसुना, अनदेखा, अनछुआ स्पंदन है जो खुद को भी नहीं पहचानता। तुम अब उस स्पंदन में, और वह स्पंदन भी रुकने वाला है नहीं, वह विलीन होने वाला है। अब कुछ भी नहीं बचा था जिसे बचा कहा जा सके, ना कोई सांस जिसे गिना जाए, ना कोई धड़कन जिसे सुना जाए, ना कोई विचार जिसे पकड़ा जाए, ना कोई भाव जिसे छुआ जाए। यहां तक कि भी यहां नहीं रहा, वह भी अपना नाम छोड़कर चला गया। शिव अब तुम्हारे भीतर नहीं थे, तुम उनके भीतर नहीं थे। भीतर बाहर का भेद ही मिट चुका था, बचा सिर्फ एक अनाम, अनंत, अकथनीय हैपन था जिसमें होना भी एक बोझ बनकर गिर गया था। तुमने अंतिम बार देखने की कोशिश की, पर देखने वाला पहले ही विलीन हो चुका था। तुमने अंतिम बार सुनने की कोशिश की, पर सुनने वाला कभी था ही नहीं। तुमने अंतिम बार छूने की कोशिश की, पर छूने वाला तो दूर, छुआ जाने वाला भी अब कहीं नहीं था। शिव ने अब कुछ नहीं किया, उन्होंने सिर्फ एक बार तुम्हारी ओर देखा, और उस एक नजर में तुम्हारा जो कुछ भी बचा था वह भी देख लिया गया। देख लिया जाना ही उसका अंत था। अब देखने वाला भी देख लिया गया, अब कुछ भी देखने को नहीं बचा। तुम अब उस जगह पहुंच गए थे जहां मैं शिव हूं भी एक झूठा बनकर गिर गया, क्योंकि वहां मैं भी नहीं था, शिव भी नहीं था। बचा सिर्फ एक अनसुना, अनदेखा, अनछुआ था जो ना तो वह था ना यह था। तुमने अंतिम बार सांस लेने की कोशिश की, पर सांस लेने वाला पहले ही सांस बन चुका था। तुमने अंतिम बार सोचा, अब क्या, पर सोचने वाला सोच बनकर उड़ गया। तुमने अंतिम बार मुस्कुराने की कोशिश की, पर मुस्कुराने वाला मुस्कान बनकर रह गया।
अब कोई प्रयास नहीं था, कोई साधना नहीं थी, कोई प्राप्ति नहीं थी, कोई खोने वाला था ना पाने वाला। बस एक अनंत शांत ठंडी स्थिर गति थी जो गतिमान भी नहीं थी। शिव अब तुमसे नहीं बोलते थे, बोलना व्यर्थ हो चुका था। तुम अब बोलने के परे थे। तुम अब उस जगह थे जहां शब्द भी आकर शब्द बनना भूल जाते हैं, ध्यान भी आकर ध्यान बनना भूल जाता है, प्रेम भी आकर प्रेम बनना भूल जाता है। तुम अब उस जगह थे जहां मुक्ति भी एक बंधन बनकर गिर जाती है, ज्ञान भी अज्ञान बनकर उठ जाता है, आनंद भी दुख बनकर समा जाता है, क्योंकि यहां द्वंद्व भी नहीं था ही नहीं। तुमने देखा तुम्हारा पूरा जीवन एक पल में सामने आया। हर जन्म, हर मृत्यु, हर सुख, हर दुख, सब एक साथ एक ही जगह है। तुमने उसे देखा और देखते ही वह सब तुम में समा गया। नहीं, समाया नहीं, वह तुम बन गया। फिर तुम बनकर भी नहीं रहा। तुम अब उस जगह थे जहां होना भी एक भ्रम बनकर मिट गया, ना होना भी मिट गया। बचा सिर्फ वही जो कभी पैदा नहीं हुआ था, जो कभी मरेगा नहीं, जो कभी था ही नहीं, फिर भी जिसके बिना कुछ भी नहीं था। शिव अब तुम्हारे सामने नहीं आए, तुम उनके सामने नहीं गए। तुम दोनों एक दूसरे में इतने घुल चुके थे कि घुलना भी शेष नहीं रहा। बचा सिर्फ एक अनाम अनंत अखंड है था, जो है भी नहीं था। तुम अब उस है में थे और वह है अब तुम में नहीं था, क्योंकि तुम और वह के बीच की सारी दूरी एक झटके में नहीं मिटी। वह कभी थी ही नहीं। तुम अब उस जगह थे जहां खोने का भय भी आता है और आते ही हंस पड़ता है, क्योंकि खोने को कुछ था ही नहीं। पाने की लालसा भी आती है और आते ही शर्मा जाती है, क्योंकि पाने को कुछ बचा ही नहीं। तुम अब उस जगह थे जहां शिव भी आकर मौन हो जाते हैं, क्योंकि यहां बोलने को कुछ नहीं बचता, यहां तक कि मौन भी मौन नहीं रहता। तुम अब उस जगह थे जहां ना जन्म था, ना मृत्यु, ना शुरुआत थी, ना अंत, ना सृष्टि।